बोल जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। सौभाग्यशाली गुरुमुख हो जो जीव संसार के भोग ऐश्वर्यों से रुख मोड़कर सद्गुरु के चरण कमलों में प्रेम रखते हैं, उनके वचनों पर पूर्ण विश्वास रखते हैं और उनकी पालना करते हुए श्रद्धा से भक्ति की कमाई करते हैं। वे चाहे वन में रहें चाहे महलों में रहें, केवल वे सेवक ही सद्गुरु की प्रसन्नता के पात्र बनते हैं। आपने संसार में रहते हुए जीवों को भक्ति के साधन एवं युक्तियों से अवगत करवाकर मानव जन्म सार्थक करने के ढंग को चरितार्थ किया। युक्ति से मुक्ति मिलती है, उस युक्ति का रहस्य प्रकट कर गुरुमुख अनुयायियों को सर्वदा आत्म उन्नति का साधन सुझा दिया। जिस मग पर चलकर लोक सुखी और परलोक सुहेला बन जाता है, श्री सद्गुरु महाराज जी के श्री चरणों में कोई प्रेमी अपनी मनोदशा के अशांत रहने के विषय में विनय करता है तो आप सरल ढंग से युक्ति से मुक्ति का मार्ग दर्शाते हैं। एक बार एक भक्त जी ने श्री चरणों में विनय की, स्वामी जी मैं भजन भी करता हूँ परंतु मेरी सुरती शब्द से नहीं जुड़ती और न ही दिव्य ज्योति के दर्शन कर पाता हूँ, इसलिए अंतर में बेचैनी सी बनी रहती है। आपने फरमाया क्या प्रतिदिन नियम अनुसार भजन करते हो? उसने विनय की नियम पूर्वक भजन नहीं हो पाता। पुनः श्री वचन हुए जब कोई कर्मचारी प्रतिदिन काम पर न जाए तो क्या उसे तनख्वाह पूरी मिलेगी? नहीं मिलेगी। उसके लिए नियमानुसार समय का कार्य पर पहुंचना ही होगा। यदि तुम्हारे दिल में दिव्य ज्योति के दर्शन करने की चाहत है तो लगन, परिश्रम और दृढ़ संकल्प से भजन सुमरण में समय देना होगा। प्रातः समय ब्रह्म मुहूर्त में उठकर एक ही समय को निश्चय करके एक आसन पर बैठकर प्रतिदिन 1 घंटा भजन करना है। प्रातः काल के समय वातावरण शांत होता है, जिससे मन की चित्तवृत्तियां भी शांत होती हैं और सुरती शब्द से जुड़ती है। मन लगे न लगे 1 घंटे से पहले आसन से नहीं उठना। धीरे धीरे मन अपने आप सुमरण की ओर मुड़ जाएगा, सुरती शब्द से जुड़ेगी और आत्मिक आनंद को पाओगे। 2 मास पश्चात उस भक्त ने श्री चरणों में शीश झुका दिया। आंखों से प्रेम अश्रु धार बह रही थी, वाणी मुख थी। उसने भजन करके क्या पाया यह तो केवल वही जानता है और जानते थे। महाप्रभु जी कृपा निधान प्रभु जी की मुखार बिंद की ओर एकटक निहारते हुए असीम कृपा को प्राप्त कर लिया। श्री चरणों में माथा टेककर पावन आशीर्वाद प्राप्त किया। एक दिन राजकोट के समीप मोवी में रहने वाले आँखों के सुप्रसिद्ध डॉक्टर आपके श्री चरणों में माथा टेकने आए। उन्होंने अपने जीवन में आँखों के अनेक सफल ऑपरेशन किए। असंख्य नेत्रहीन रोशनियों को चिकित्सा द्वारा नेत्र ज्योति प्रदान की। कुदरत का कुछ ऐसा विधान हुआ कि किसी कारणवश उनकी अपनी आंखों की ज्योति चली गई। उन्होंने सभी विख्यात डॉक्टरों से
चेकअप करवाया, परंतु अनेक प्रयासों द्वारा भी कोई उनकी ज्योति वापस न ला सका। सब पुरुषार्थ विफल होने पर वह सब ओर से निराश होकर वे श्री गुरु महाराज जी की शरण में आए। श्री चरणों में प्रार्थना की, हे प्रभु, अब तो केवल आपका ही आश्रय है। आपकी कृपा और दया से इस दास की रोशनी अवश्य लौट आएगी। मुझे ऐसा दृढ़ विश्वास है, आप मुझे अपना आशीर्वाद प्रदान करें। मैंने सुना है कि जो काम दवा से नहीं हो सकता वह संतों की दुआ से हो जाता है। जिस डॉक्टर ने ऑपरेशन करके कई नेत्रों को ज्योति प्रदान की थी, आज वह विवश और लाचार होकर स्वयं महाप्रभु जी के आगे अपनी आंखों की रोशनी के लिए याचना कर रहा था। आपने उसे आशीर्वाद प्रदान कर फरमाया कि भजन कर, सब ठीक हो जाएगा। श्री आज्ञा सर्वधार्य कर वह नित्य प्रति एकाग्रचित हो भजन करने लगा। कुछ समय पश्चात बिना किसी इलाज के उसकी आंखों की रोशनी पुनः लौट आई। सब डॉक्टर जिन्होंने उसे देखा था और जांच की थी, इस चमत्कार को देखकर अचंभित रह गए, क्योंकि जिसके पीछे से ही रोशनी चली गई हो, उसकी रोशनी वापस आना प्रभु कृपा का ही प्रताप हो सकता था। जहाँ दृढ़ विश्वास और श्री प्रभु जी का वरद हस्त साथ हो, वह असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। बरेली में एक प्रेमी परिवार रहता था। उनका सबसे छोटा बेटा थोड़ा बड़ा हुआ तो पता चला कि वह न बोल सकता था और न ही सुन सकता था। 3-4 वर्ष की आयु हो जाने पर भी जब उसकी अवस्था में कोई सुधार न हुआ तो माता पिता ने शहर के सभी विख्यात डॉक्टरों से उसका चेकअप करवाया, परंतु सबने उसे लाइलाज बताकर वापस भेज दिया। सब ओर से निराश होकर वे सोचने लगे कि शायद विधाता को यही स्वीकार है। एक दिन उन्हीं के संबंधी भक्त जी, जो अब महात्मा वेश में जागरता आश्रम में सेवारत हैं, को श्री सद्गुरु महाराज जी ने स्वप्न में आकर फरमाया कि डॉक्टरों ने उस बच्चे को जवाब दिया, परंतु हमने तो नहीं दिया। तुम जाओ और उसे श्री प्रयाग धाम में ले आओ। हम भी श्री प्रयाग धाम पहुंच रहे हैं, वह यहाँ आकर स्वस्थ हो जाएगा। भक्त जी की नींद खुली तो स्वप्न की बात हृदय पटल पर उभर आई। उन्होंने अपने परिवार को इस विषय के बारे में अवगत कराया। परिवार वालों ने अपनी सहमति प्रकट करते हुए कहा कि अवश्य ऐसा 100% संभव है कि श्री गुरु महाराज जी की कृपा बालक को पूर्ण तौर से स्वस्थ कर दे और आप आज ही बरेली जाकर उन्हें यहाँ ले आएं। फिर यहाँ से हम शीघ्र ही श्री प्रयाग की ओर चल देंगे। भक्त जी ट्रेन से बरेली पहुँचे और जाकर स्वप्न वाली बात बताई। श्री प्रभु जी के वचन श्रवण कर सब ओर से निराश हुए बच्चे के माता पिता के मन में आशा की किरण जगमगाने लगी। वे तुरंत ही श्री प्रयाग धाम जाने के लिए तैयार हो गए। जब वे वहाँ पहुँचे तो साय का समय था। श्री दर्शन खुले हुए थे और प्रभु जी सब उपस्थित गुरुमुखों को
गर्म गर्म खीर खिला रहे थे। सीधी दृष्टि इन पर पड़ते ही आपने फरमाया कि आ गए हो, इस बच्चे को आगे ले आओ। माता पिता बच्चे को लेकर आगे श्री चरणों में पहुंचे। आपने उस बच्चे को आप अपने आगे रखी मेज पर खड़ा करवाया। पुनः स्वयं श्री कर कमलों से खीर की गोली सी बनाकर उसके मुंह में डाल दी। कुछ गर्म गर्म खीर उसके कान को लगा दी। जैसे ही गर्म खीर कान में लगी तो उस बच्चे ने जोर से चीख मारी, जिसके मुख से बचपन से कोई आवाज ही न निकली थी। उसे चीख मारते हुए देखकर उसके माता पिता आश्चर्यचकित रह गए। उनकी आंखों से प्रसन्नता और कृतज्ञता के अश्रु बहने लगे। श्री प्रभु जी ने अपनी असीम कृपा से एक पल में ही उस बालक के कर्मों के सब हिसाब समाप्त कर उसे बोलने की सामर्थ्य भी प्रदान कर दी। वह सुनने भी लग गया और बोलने भी लगा और आगे पढ़ लिखकर अच्छे पद पर नियुक्त हुआ। यह सब श्री प्रभु जी की असीम कृपा के प्रताप से ही संभव हुआ है। जिनकी कृपा दृष्टि से गूंगे को जुबान मिल जाती है, अंधों को रोशनी मिल जाती है, वह धीरियों को श्रवण शक्ति मिल जाती है, पंगु में पहाड़ लांघने की क्षमता आ जाती है और एक निरक्षर वेदों का ज्ञाता बन जाता है। उन्हें सर्वसमर्थ सद्गुरु ने पलक मात्र में ही उस बच्चे के भविष्य को बदल डाला। कारण है कि वे पूर्व कृतज्ञ पूर्ण संस्कारी के अनुरूप ही प्रकट करते हैं। दिसंबर सन 2015 की बात है। अत्यधिक वर्षा होने के कारण चेन्नई मद्रास में भयंकर बाढ़ आ गई। वहां रहने वाले गुरुमुख भक्त संजय आनंद जी घर में भी पानी भरने लगा। नीचे की मंजिल से कुछ ही कीमती सामान उठाकर वे ऊपर की मंजिल पर पहुंच गए। वर्षा थी, थमने का नाम ही न ले रही थी। रात्रि भर मूसलाधार वर्षा होती रही। उन्होंने नीचे झांककर देखा तो पानी का स्तर निरंतर बढ़ता ही जा रहा है। पानी के दबाव से मुख्य द्वार टूट गया और बहुत तेजी से पानी सारे घर में भरने लगा। भक्त जी ने ऊपर से देखा कि उनकी 2 मोटर कारों पानी के बहाव में बह गई। धीरे धीरे घर का सारा सामान पानी में बहता चला गया। थोड़ी ही देर में पानी का स्तर ऊपर के फ्लोर तक पहुंच गया। स्थिति गंभीर को भांपते हुए भक्त जी ने अपनी भक्तानी सही दूसरी मंजिल पर चढ़ गए। क्या देखा कि आसपास के घरों में रहने वाले सभी लोग ऊपर चढ़े हुए थे और हैरान परेशान दिखाई दे रहे थे। किसी के हाथ में कीमती दस्तावेज, किसी के हाथ में सोने चांदी के जेवर और किसी के हाथ में धन से भरी हुई पोटलियां थी। लेकिन भक्त जी के हाथ में केवल उनके सर्व स्वयं श्री पंचम बादशाही जी का पावन स्वरूप था, जिसे उन्होंने हृदय से लगा रखा था। अचानक भक्त जी को याद आया कि जब वे बेंगलोर श्री दर्शन करने हेतु गए थे तो श्री गुरु महाराज जी ने अपने पावन वचनों में फरमाया था, साथी न चले विनु भजन, विखिया सगली छारू, हरे हरि नाम कमाव ना नानक इहु धनुसारो। भक्त जी को जैसे ही ये वचन श्रवण हुए, उनके लिव श्री चरणों से जुड़ गए और इधर पानी का स्तर निरंतर बढ़ता ही चला जा रहा था। प्रभु जी ने जाने यह कैसी लीला थी। पूरी रात्रि व्यतीत हो गई। उधर फोन की बैटरी भी लगभग समाप्त होने को आई।
कोई भी आप अपने माता पिता भाई बंधु मित्र संबंधी किसी से भी संबंध स्थापित न कर सका और न ही उस कठिन परिस्थिति में उनकी सहायता हेतु कोई वहां पहुंच सकता था। भोर हुई अमृत वेला में यह समाचार सब ओर से फैल गया कि मद्रास में बहुत पानी आ गया और लोग डूब रहे हैं। श्री सद्गुरु महाराज जी ने प्रयाग धाम में विराजमान थे। अपने निजी सेवादार को बुलाकर फरमाया कि हमें अभी तुरंत ही मद्रास जाना होगा। पुनः नेत्र मूंद कर दोनों कर कमलों से ऐसे जोर लगाया जैसे किसी को खींच रहे हों। सेवादार आपके इस रूप को देखकर असमंजन में पड़ गए और महापुरुषों की अगम मोक्ष के रहस्य को कौन जान सकता है। उधर प्रातः होते ही भक्त जी को अपने घर के समीप एक नाव आती हुई दिखाई दी। नाविक ने भक्त जी को जोर से आवाज लगाते हुए कहा, अपनी भक्तानी सहित शीघ्र इस किश्ती में बैठ जाओ, समय बहुत कम है। भक्त जी अपनी भक्तानी सहित तुरंत ही किश्ती में बैठ गए। किश्ती वाले ने उन्हें पानी से निकालकर दूसरे किनारे पर पहुंचा दिया। बाढ़ की अथाह भयावह स्थिति में त्राण पाकर मानो उन्हें नवजीवन मिल गया। उन्होंने उसी समय फोन द्वारा अपने किसी निकट संबंधी को सूचित किया कि हमें एक किश्ती वाले ने इस घोर संकट की घड़ी से उबार लिया है। हो न हो यह अपने श्री प्रभु जी की ही असीम कृपा है, वरना आज हम जीवित न होते। ऐसी ही होती है श्री परमहंसों की दया कृपा। गुरु